हाय गाइस, गुड आफ्टरनून ऑल ऑफ यू। आज हम इस वीडियो में एक अपडेट लेकर के आए हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, यूपीपीसीएल में लेखा लिपिक वाले डीबी रिजल्ट के बाद इंतज़ार कर रहे थे कि उनका डिस्कॉम कब अलॉट होगा, और आज उन्होंने डिस्कॉम अलॉट कर दिया है और आपकी लिस्ट पब्लिश कर दी है। और इस डिस्कॉम लिस्ट के बाद नेक्स्ट प्रोसेस जो आपका रहेगा वो रहेगा आपका जोन अलॉट होना, क्योंकि आपका डिस्कॉम अलॉट तो हो ही गया है। अब डिस्कॉम के बाद आपको जोन अलॉट होता है। तो पहले आप अपना डिस्कॉम देख लीजिए कि आपको कौन सा डिस्कॉम मिला है। और इस लिस्ट में केवल वे कैंडिडेट हैं जिनके आगे स्टार नहीं लगा था, यानी कि जिनके आगे स्टार लगा था उनको अभी रोक दिया गया है, और उनको करीब 4 से 5 दिन बाद हो सकता है कि एक नई लिस्ट डाली जाए सेकंड, जिसमें उनको डिस्कॉम अलॉटमेंट कर दिया जाए। तो चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं और आपको वो डिस्कॉम अलॉटमेंट वाली लिस्ट दिखाते हैं, जिससे आप अपना चेक कर पाएँ कि आपका डिस्कॉम कौन सा है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये आज की डेट में ही और कुछ ही देर पहले अभी अपलोड हुआ है, और इसमें देख रहे होंगे 26 मई 2022 का ये लेटर यानी आज का ही। और यहाँ आपका देखिए रोल नंबर दिया गया है, आपका नाम और आपके पिताजी का नाम, और आपको कौन सा डिस्कॉम अलॉट किया गया है वो यहाँ उन्होंने दे रखा है। और आप यहाँ देख रहे होंगे आपका वेतन तो इन्होंने बताया है 27,200, जो पे मैट्रिक्स है आपका लेवल 4 में मिलेगा, न्यूनतम उसमें 27,200 होता है। और उसके बाद जो अन्य भत्ते होंगे वो आपको दिए होंगे। और यहाँ आप देखिए ये आपका जो है डिस्कॉम लिस्ट हो चुका है, यहाँ पर देखिए। तो ये आप देख रहे होंगे यहाँ पर देखिए डिस्कॉम यहाँ से यहाँ तक का, ये आपका उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड। और इसके बाद फिर देखिए यहाँ, इसके बाद कानपुर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कंपनी लिमिटेड, इसके नाम से देखो दिया गया है। केवल और केवल 2 कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको कानपुर इलेक्ट्रिसिटी यानी कि कैस्को मिला है। और इसके बाद देखिए यहाँ पर मध्यांचल विद्युत वितरण निगम ये दिया गया है, जो कैंडिडेट ये सामने आ रहे हैं। फिर यहाँ से आप देख रहे होंगे 20 नंबर से ये आपका पूर्वांचल विद्युत वितरण निगम में हैं। और इसके बाद पूर्वांचल के बाद देखिए यहाँ से इस जगह से ये आपका 30 नंबर जो है यहाँ से इनको मिला है पश्चिमांचल विद्युत वितरण निगम। और पश्चिमांचल के बाद आप देख रहे होंगे 36 नंबर से देखेंगे दक्षिणांचल विद्युत वितरण निगम, इनको यहाँ से मिला है। और इसके बाद फिर आता है देखिए यहाँ तक अब 41 नंबर से आप देख रहे होंगे इनको मिला है उत्तर प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कॉरपोरेशन लिमिटेड, यानी इनको जो है ट्रांसमिशन मिला है। और ये अब यहाँ से आपको महत्वपूर्ण जानकारी है इनके लिए कि जो ट्रांसमिशन में हैं उनका जो डिस्कॉम है पूरी यूपी में है। ये ना समझें जिस तरह से इनका दक्षिणांचल, पूर्वांचल, मध्यांचल ऐसे करके जो डिस्कॉम अलॉटमेंट हुआ है, अब आपका जोन अलॉटमेंट होगा। तो जोन मैंने इसकी एक वीडियो पहले बना रखी है कि किस तरह से आपका डिस्कॉम होता है और प्रत्येक डिस्कॉम में कितने जोन होते हैं। उस वीडियो को देखना है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। इसके बाद जो इनको ट्रांसमिशन मिला है ये देख रहे हैं आप, ये ट्रांसमिशन एक डिस्कॉम की तरह है, ये कंपनी है। यहाँ तक 86 तक आप देख रहे होंगे ट्रांसमिशन सबको अलॉट किया गया है। तो अब इसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस होने वाला है आपका, उसके बारे में तो आपको जानकारी दूंगा थोड़ी सी। और यदि आपकी कोई और क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, जिससे कि आपको हेल्प कर पाऊँ मैं। ये तो प्रतिलिपि हस्ताक्षर किस किस को भेजिए उसका है। तो सबसे पहला काम ये रहेगा कि अभी आपका ये डिस्कॉम अलॉटमेंट हो गया है। अब
डिस्कॉम अलॉटमेंट के बाद आपका जोन आता है कि आपको कौन सा जोन दिया जाएगा। अब ये जोन लिस्ट, अब ये आपकी फाइल डिस्कॉमों में भेज दी गई हैं और डिस्कॉम से अब आपको जोन अलॉटमेंट होगा। तो जोन अलॉटमेंट होगा तो उसके लिए देखिए मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा जानकारी दे दूँ हल्की सी। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यूपीपीसीएल में मैंने आपको यहाँ बताया 6 डिस्कॉम हैं, एक तरह से आप 6 मान के चलिए। पहला आपको मैंने बताया है पूर्वांचल विद्युत वितरण निगम। अब यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि इलाहाबाद, आजमगढ़, बस्ती, गोरखपुर, मिर्ज़ापुर, वाराणसी, ये आपके टोटल जोन हैं पूर्वांचल के। ये पूर्वांचल में जोन आते हैं। अब पूर्वांचल के बाद अगला आपका देखिए पश्चिमांचल विद्युत वितरण निगम है। इसमें कौन कौन से जोन आते हैं मैंने यहाँ देखो बताया आपको। मेरठ है, गाजियाबाद है, बुलंदशहर है, नोएडा है, सहारनपुर है, मुरादाबाद है। ये आपके पश्चिमांचल विद्युत वितरण निगम डिस्कॉम में आते हैं, ये वाले जोन। इसके बाद तीसरा जो आपका डिस्कॉम है मध्यांचल विद्युत वितरण निगम, लखनऊ, फैजाबाद, लेसा, बरेली, देवीपाटन, ये आपका मध्यांचल विद्युत वितरण निगम में आता है। अब जिनको कानपुर विद्युत आपूर्ति कंपनी लिमिटेड, ये वाली कंपनी मिली है जो कह रहे हैं, हम बता रहे थे आपको, जो इसे कैस्को कहते हैं, इसमें कोई जोन नहीं है, ये कानपुर के सिटी के अंदर ही कैस्को है। अब आता है आपका पांचवा दक्षिणांचल विद्युत वितरण निगम, आगरा फर्स्ट, आगरा सेकंड, अलीगढ़, बांदा, झांसी, कानपुर, ये आपके जोन आते हैं दक्षिणांचल विद्युत वितरण निगम में। अब आपका छठवां जो आपका डिस्कॉम है जो उत्तर प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड यानी कि यूपीपीटीसीएल, इसमें कौन कौन से जोन आते हैं आप देखिए। ये जोन पूरा यूपी में फैला हुआ है, मैंने आपको पहले भी बताया था। देखिए शुरुआत की उन्होंने प्रयागराज से, इसे बोलते हैं आपको दक्षिण पूर्व जोन। अगला है आपका लखनऊ संचार एवं नियंत्रण। अगला आपका लखनऊ मध्य, 2 हैं लखनऊ में जोन, एक लखनऊ संचार एवं नियंत्रण एवं लखनऊ मध्य। अगला है आपका गोरखपुर जिसे उत्तर पूर्व जोन कहते हैं। अगला आपका जोन है झांसी जिसे दक्षिण मध्य जोन कहा गया है। और एक है आपका आगरा जिसे दक्षिण पश्चिम जोन कहते हैं। एक है आपका मेरठ जिसे पश्चिम जोन है। यानी कि जो ट्रांसमिशन वाले हैं उनके टोटल जोन यहाँ आपको मैंने बता दिए। और इससे पहले जो डिस्ट्रीब्यूशन में आते हैं उनको भी मैंने आपको बता दिया, कैस्को में है उनको भी बता दिया कि आपके ये जोन आते हैं। अब मैंने ये आपको जोन क्यों बताए हैं, जिससे कि आप अपना नज़दीक जाना चाहते हैं तो जिनको गृह डिस्कॉम मिल गया हो, यानी कि वह डिस्कॉम जिसमें आपका घर पड़ता है वो आपको डिस्कॉम मिल गया तो वो गृह डिस्कॉम कहलाएगा आपके लिए। अब वहाँ आप डिस्कॉम में जाकर के जब जानकारी कर लेंगे, वहाँ रिक्वेस्टली जब बात कर लेंगे कि सर हमें हमारे नज़दीक उसमें भेज दीजिए, जोन में, तो वो जोन में आपको भेज देंगे। तो इसलिए मैंने आपको ये बताया है कि इस तरह से आपकी ये जोन लिस्ट है कि जोन आप अलॉटमेंट होंगे तो आपको कौन कौन से जोन मिल सकते हैं। अब जोन अलॉटमेंट होने के बाद फिर अगला नेक्स्ट प्रोसेस आपका रहेगा कि आपको सर्किल अलॉटमेंट होगी। अब उस सर्किल जब अलॉटमेंट हो जाएगी फिर सर्किल के बाद आपको डिवीजन अलॉटमेंट होगा। और डिवीजन अलॉटमेंट होने के बाद फिर आपको पोस्टिंग मिलेगी, आपके पास जॉइनिंग लेटर सेंड होगा डिवीजन लेवल से। आपको जब जॉइनिंग लेटर आएगा तो जॉइनिंग जो मिलेगी आपको वो डिवीजन से मिलेगी। तो इतना प्रोसेस है आपका। अब इसके बाद अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करिए जिससे कि मैं आपका पूरा हेल्प कर पाऊँ। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करें, शेयर अधिक से अधिक कर दीजिए अपने मित्रों को, जिससे उनको जानकारी हो जाए कि उनका डिस्कॉम अलॉटमेंट लिस्ट आ गई है और उसके बाद क्या प्रोसेस है वो भी मैंने आपको इसमें जिक्र कर दिया है। और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।